प्रदेश के पूर्वी और पश्चिमी राजस्थान में आंधी और बारिश का दौर जारी है। मौसम विभाग के कार्यकारी निदेशक हिमांशु शर्मा ने बताया कि आगामी 1-2 दिनों तक कई जिलों में बारिश और तेज हवा का दौर जारी रहेगा। विगत दिनों में बताया गया था मौसम केंद्र जयपुर द्वारा कि राजस्थान के पूर्वी एवं पश्चिमी भाग में थंडरस्टॉर्म, लाइटनिंग, डस्ट स्टॉर्म का दौर जारी है एवं आज और कल भी यह दौर जारी रहेगा। राजस्थान के गंगानगर, हनुमानगढ़, जोधपुर, जैसलमेर में विगत 24 घंटों के अंदर डस्ट स्टॉर्म दर्ज हुआ है। वहीं पूर्वी भागों के अंदर थंडरस्टॉर्म और लाइटनिंग भी दर्ज की गई।